आई गॉड तेरी सेवा करेंगे। चैलेंज, रुक अभी दिखाते। आई गॉड मेरे लिए तू आजा, आई गॉड दिल तोड़ के ना जा। ऐसे कैसे दे दूं दिल तुझको यार, बड़ा महंगा पड़ेगा ये मेरा प्यार, जरे जा जा। आजा आजा आजा। उससे पहले जो लोग अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं वो लोग अपने मम्मी पापा की लंबी उम्र के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लव यू पापा लिखें।